ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଁ ରୋଶନ, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଆପଣଙ୍କ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମ୍ୟାଥ୍ ଆଣ୍ଡ ମାଇଣ୍ଡ। ତ ପିଲାମାନେ ଆପଣଙ୍କ ଅନୁସାରୀ 2A ର ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍ ଥିଲା, ଯାହାର ସଲ୍ୟୁସନ୍ ଆମେ ଅଲରେଡ଼ି ବାହାର କରିସାରି। ଯଦି ଆପଣ ସେ ଭିଡ଼ିଓ ଗୋଟେ ଦେଖିନାହାନ୍ତି ତାହେଲେ ଆପଣ ଗୋଟେ ଆଇକନ୍ କ୍ଲିକ୍ କରି ସେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିପାରିବେ, ନହେଲେ ଆପଣ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ବି ତାର ଲିଙ୍କ୍ ଦେଇଦେବି, ସେଠି କ୍ଲିକ୍ କରିକି ସେ ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଖିପାରିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆପଣ କ'ଣ ଦେଖିବେ ନା, ଆପଣ ଅନୁସାରୀ 2A ର ଯେଉଁଟାକି 16 ନମ୍ବର, 17 ନମ୍ବର ଆଉ 18 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ର ସଲ୍ୟୁସନ୍ ଆମେ ଆଜି କରିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପିଲାମାନେ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଏଣ୍ଡ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କ ସବୁ ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିୟର୍ ହୋଇଯାଏ। ତ ଥରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆପଣ ସବୁ ଡାଉଟ୍ ଯଦି ନ କ୍ଲିୟର୍ ହେଇଛି ତାହେଲେ ଆପଣ ମୋତେ କହିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପିଲାମାନେ ଆପଣଙ୍କ ସବୁ ଡାଉଟ୍ ନିଶ୍ଚିତ ରୂପେ କ୍ଲିୟର୍ ହେବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପିଲାମାନେ ଆପଣ ଯଦି ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଆସିଛନ୍ତି, ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନେ, ତ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କ୍ଲିକ୍ କରି ଅଲ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍କୁ ଅନ୍ କରିଦେବେ, କାହିଁକିନା ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଭିଡ଼ିଓର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆପଣଙ୍କ ଫୋନ୍ରେ ଯେମିତି ମିଳିପାରିବ। ତ କାହିଁକି ନା ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଏକ୍ଜାମ୍ ବି କରୁଛି, ତ ଏକ୍ଜାମ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ଦରକାର ପଡ଼ିପାରେ, ତେଣୁକରି ଆପଣ ତାର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କ ଭିଡ଼ିଓରେ ପାଇପାରିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପ୍ଲାନ୍ ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ, ଏବେ ଆପଣଙ୍କ 16 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ କହିଛି ଦେଖିବା, ତାର ବି ଆମେ ସଲ୍ୟୁସନ୍ ବାହାର କରିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପିଲାମାନେ ଆପଣ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଏଣ୍ଡ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଜିନିଷ ଡିଟେଲ୍ସ ବୁଝେଇବି, ତେଣୁକରି ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ବି ଆଉ ଡାଉଟ୍ ରହିବନି। ତ ଆପଣ ଥରେ କେବଳ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଏଣ୍ଡ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ, ସବୁ ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିୟର୍ ହେଇଯିବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଦେଖନ୍ତୁ 16 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ରେ କ'ଣ କହିଲା ନା, ଗୋଟେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ମୂଳଦୁଆର ସମଷ୍ଟି 3 ଓ ମୂଳଦୁଆର ବର୍ଗର ସମଷ୍ଟି 29 ହେଲେ ସମୀକରଣଟି ନିରୂପଣ କର। ତାହେଲେ ଏଠି ଆମକୁ କ'ଣ କହିଲା ନା, ଦେଲା ଆମକୁ କ'ଣ ନା, ମୂଳଦୁଆର ସମଷ୍ଟି ଯୋଉଟାକି ଦେଲା 3, ଆଉ କ'ଣ କହିଲେ ନା, ମୂଳଦୁଆର ବର୍ଗର ସମଷ୍ଟି ଦେଲା ଯୋଉଟାକି ହଉଛି 29। ପଚାରିଲା କ'ଣ ନା, ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣଟି ଲେଖ। ତ ଆମକୁ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଲେଖିବାକୁ ଗଲେ ଆମକୁ କ'ଣ ଦରକାର ସେଥିରେ ନା, ମୂଳଦୁଆର ଗୁଣଫଳ କେତେ ଜାଣିଥିବା ଦରକାର, ଆଉ ମୂଳଦୁଆର ସମଷ୍ଟି କେତେ ଜାଣିଥିବା ଦରକାର। ତ ଆମେ ଏଠି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଲରେଡି ଦେଇଦେଇଛି କ'ଣ ନା, ମୂଳଦୁଆର ସମଷ୍ଟି ଦେଇଦେଇଛି, ତାହେଲେ ଆମକୁ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡିବ, କେବଳ ମୂଳଦୁଆର ଗୁଣଫଳ କେତେ ବାହାର କରିବାକୁ ପଡିବ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ସଲ୍ୟୁସନ୍ରେ କ'ଣ କରୁଛି, ପ୍ରଥମେ ଲେଖିଦେଉଛି, ମନେ କର ସମୀକରଣର ମୂଳଦୁଆ କ'ଣ ନା, ଆଲଫା ଆଉ ବିଟା ବୋଲି ନେଇଯାଉଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆଲଫା ଓ ବିଟା, ତ ମୂଳଦୁଆ ଆଲଫା ଆଉ ବିଟା ହେଲେ ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଏଠି ମୂଳଦୁଆର ସମଷ୍ଟି, ତେଣୁ ମୁଁ ଲେଖିଦେଉଛି କ'ଣ ନା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ହେଲା ନା 3। ସେମିତି ଆଉ କ'ଣ ଦେଇଛି ନା, ମୂଳଦୁଆର ବର୍ଗର ସମଷ୍ଟି, ମୂଳଦୁଆର ବର୍ଗର ସମଷ୍ଟି ମାନେ କ'ଣ ହବ ନା, ଆଲଫାର ସ୍କୋୟାର ଆଉ ବିଟାର ସ୍କୋୟାର ମିଶିଲେ କେତେ କହିଛି ନା, 29 କହିଛି। ତ ପିଲାମାନେ ଆମେ ଜାଣିଛେ କ'ଣ ନା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ହଉଛି 3, ଆଲଫା ସ୍କୋୟାର ବିଟା ସ୍କୋୟାର 29। ତାହେଲେ ଆମକୁ ଆଉ କ'ଣ ଦେଖ ନା, ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଦରକାର। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଆଉ କେମିତି କରୁଛି ନା, ଆଲଫା ସ୍କୋୟାର ବିଟା ସ୍କୋୟାରକୁ ଲେଖିପାରିବି ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟାର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 2 ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 29। ତ ଏଠି ଗୋଟେ ଫର୍ମୁଲା ମନେ ରଖିବ କ'ଣ ନା, ଆଲଫା ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ସ୍କୋୟାର ଇକ୍ୱାଲ୍ କ'ଣ ହେଇପାରିବ ନା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟାର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 2 ଆଲଫା ବିଟା। ତ ପିଲାମାନେ ଏ ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ା ସବୁ ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କ କାମରେ ଆସିବ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ସଲ୍ୟୁସନ୍ ବାହାର କରିବାକୁ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆମେ ତାପରେ କ'ଣ କରିବା ନା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଜାଣିଛେ କି, ତାହେଲେ 3, ତେଣୁକରି ପକେଇବି 3ର ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 2 ଆଲଫା ବିଟା ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 29। ତାହେଲେ ଏଠି ମୁଁ କ'ଣ କରୁଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ନା ଲେଖିଦେଉଛି 3ର ସ୍କୋୟାର ହେଇଯିବ କେତେ ନା, 9 ମାଇନସ୍ 2 ଆଲଫା ବିଟା ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 29। ତାହେଲେ ଏଠି ମୁଁ କ'ଣ ରଖୁଛି ଦେଖନ୍ତୁ ନା, ମାଇନସ୍ 2 ଆଲଫା ବିଟାକୁ ରଖୁଛି, ଆଉ ଯେଉଁ 9ଟା ଥିଲା ତାକୁ ନେଇକି ସେପଟେ କ'ଣ କରିବି ମାଇନସ୍ କରିବି, ତେଣୁ 29 ମାଇନସ୍ 9 ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ନା 20। ତାହେଲେ ଏଠି ଆମେ କ'ଣ ବାହାର କରିପାରିବା ନା, ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା କେତେ ହେଇଯିବ ଦେଖିଲେ ନା, 20 ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ମାଇନସ୍ 2 ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇଥିଲା, ଏଇଟା ଆସିକି ଡିଭାଇଡ୍ କରିବା, ତ କ୍ୟାନସଲ୍ କଲେ କେତେ ହେଇଯିବ ନା, ମାଇନସ୍ 10। ତ ଏଠି ଆମେ କ'ଣ ଜାଣିଲେ ନା, ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟାଟା ହେଉଛି କେତେ ନା, ମାଇନସ୍ 10। ତାହେଲେ ଏବେ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣଟା କେତେ, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଲେଖୁଛି କ'ଣ ନା, ଅତେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ କ'ଣ ଲେଖିବି ନା, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ମୂଳଦୁଆର ସମଷ୍ଟି ମାନେ କ'ଣ ନା, ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା ଇଣ୍ଟୁ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାହେଲେ ଏଠି ଆମେ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ କରିବା ନା, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାରକୁ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ରଖୁଛି ମାଇନସ୍ ଆଲଫା ପ୍ଲସ୍ ବିଟା କେତେ କହିଥିଲା ନା, 3 କହିଥିଲା, ତେଣୁକରି ଆଜି ପକେଇ 3 ଇଣ୍ଟୁ ଏକ୍ସ 3x ପ୍ଲସ୍ ଆଲଫା ଇଣ୍ଟୁ ବିଟା କେତେ ନା, ମାଇନସ୍ 10, ତେଣୁକରି ଆଜି ପକେଇ କେତେ ନା, ମାଇନସ୍ 10 ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ତାହେଲେ ଏଇଟା ଆମର କ'ଣ ହେଲା ଦେଖନ୍ତୁ ନା, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 3x ମାଇନସ୍ 10 ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ତାହେଲେ ଆମକୁ କହିଥିଲା କ'ଣ କି, ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣଟା କେତେ, ତାହେଲେ ଆମ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣଟା କେତେ ନା, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ 3x ମାଇନସ୍ 10 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0। ତାହେଲେ ଏଇଟା ହେଇଗଲା କ'ଣ ଆମର କୋଶ୍ଚିନ୍ର ଆନ୍ସର। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ପିଲାମାନେ ବହୁତ ଇଜି ଥିଲା, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବି ବୁଝେଇ ସାରିଲି କେମିତି ଆପଣ ତାର ସଲ୍ୟୁସନ୍ ବାହାର କରିପାରିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ସେମିତି ଆପଣଙ୍କ 17 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ କହିଛି ଦେଖିବା, ତାର ବି ସଲ୍ୟୁସନ୍ ବାହାର କରିବା। ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ, ଏବେ ସେମିତି ଆପଣ 17 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ କହିଛି ଦେଖିବା, ତାର ବି ସଲ୍ୟୁସନ୍ ବାହାର କରିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ଦେଖନ୍ତୁ 17 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ କହିଲା
ना जदि 2x² - 4x + 2 = 0 समीकरण मूल जो आल्फा और बीटा हेले तेरे प्रमाण कर जे कौन ना ये समीकरण इक्वल टू हमारा के ना 12 माने इटा मु कौन करया पड़ो ना LHS इक्वल टू RHS प्रूव करया पड़ो। ठीक अछि देखन मु सॉल्यूशन केमि बाहर दो तब लन इटा इंपोर्टेंट क्वेश्चन तेन करा कटिके भलो सारे प्रैक्टिस करबे। ठीक अछि त देखन मु कौन को लिखु छी एटी ना 2x² - 4x + 2 = 0 समीकरण रा मूलोदय कौन ना आल्फा और बीटा कह। ठीक अच्छे तो मूलोदय आल्फा और बीटा। ठीक अच्छे तो समीकरण मूलोदय यदि आल्फा और बीटा है मुझे कौन करी ना मूलोदय समष्टि काढ़ी तो मूलोदय समष्टि केमी बाहर करवा ना आल्फा प्लस बीटा जोटा कहते हैं ना माइनस बी डिवाइडेड बाय ए तो माइनस बी डिवाइडेड बाय ए मैंने बी रैल्यू के ना माइनस 4 अच्छे तेनाली लिखी माइनस अफ माइनस 4 डिवाइडेड बाय ए हो जी के तना एक्स करे जे साबो से हो जी 2 तनी करी 4 डिवाइडेड बाय 2 कैंसिल कर ले कते गला 2 तरे इठे हमरो कोन बाहला ना अल्फा प्लस बीटा हो जी 2 माने मूल द्वारा समष्टि 2 आसला तले इठे हम आ कोन बाहर कर परबा ना मूल द्वारा गुणफल केन बाहर करबा सेंती ना अल्फा इनटू बीटा तो मूल द्वारा गुणफल माने को माने सी बाय ए हबो तले इठे सी केते अछि देखले ना 2 अछि ए हो जी 2 2 डिवाइडेड बाय 2 माने केते ना 1 हे गेलै कने 2 2 कैंसिल हेले 1 दैबो। ठीक अछि तले मूल द्वारा समष्टि 2 पाइले मूल द्वारा गुणफल 1 पाइले तले एबे हम कोन करबै LHS इक्वल टू RHS प्रूव करै। ठीक अछि तले देखो हम कोन लिखु छी अल्फा बाय बीटा प्लस बीटा बाय अल्फा प्लस 4 इनटू 1 डिवाइडेड बाय अल्फा प्लस 1 डिवाइडेड बाय बीटा प्लस 2 अल्फा बीटा इजिक्वल टू हमें बाहर कराया पड़ेगा ना 12 बाहर कराया पड़ेगा तो कौन लिखे देखते LHS इक्वल टू प्रथम देखिए आपको कौन करवा ना ये मुझे एलसीएम नहीं यूज के ना अल्फा बीटा तो कह ना बीटा डिवाइड कले रही ना अल्फा तो अल्फा इंटू अल्फा कले हो अल्फा स्क्वायर प्लस अल्फा डिवाइड कले बीटा तो बीटा इंटू हो गए ना बीटा स्क्वायर प्लस 4 इंटू से आड कले एलसीएम नहीं जाए कहते ना अल्फा बीटा तो अल्फा डिवाइड कले रही ना बीटा सेमती बीटा डिवाइड कले रही ना अल्फा प्लस 2 अल्फा बीटा तले देखो तापर कोन हे जाउची ना अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर हम तार वैल्यू जानले तले ताको हम कोन करबे ना कन्वर्ट करबा कोन फार्मूला के देखु त लिखु छी अल्फा प्लस बीटा रे होल स्क्वायर माइनस 2 अल्फा बीटा। ठीक अछि ता जगह हम एटा पके परबे कहना आरो फार्मूला एटा कहि परबा। ठीक अछि डिवाइडेड बे केते ना अल्फा बीटा प्लस 4 इनटू एटा उठि सजे के लिखि दउ छी कोन करस अल्फा प्लस बीटा किंतु हम जानि छी बीटा प्लस अल्फा होबा अल्फा प्लस बीटा दिटा को सेम होबा। ठीक अछि तापर एबे कोन करबा नैथिर अल्फा प्लस बीटा वैल्यू आ अल्फा इनटू बीटा वैल्यू पुट करबा त देखन मैं कोन करछि अल्फा प्लस बीटा होल स्क्वायर कहि छी त एथिर हम अल्फा प्लस बीटा केतना 2 तेंगे 2 रो होल स्क्वायर माइनस 2 इनटू अल्फा इनटू बीटा त लिखबा केतना माइनस 2 इनटू अल्फा इनटू बीटा केतना 1 डिवाइडेड बे केतना अल्फा इनटू बीटा केते ना 1। ठीक अछि तब लिखिया प्लस 4 इनटू अल्फा प्लस बीटा केते ना हमर 2 अल्फा इनटू बीटा केतना 1 तेंगे लिखबा केते 2 डिवाइडेड बाय 1 तापर हम प्लस 2 इनटू अल्फा इनटू बीटा कहि छै त अल्फा इनटू बीटा केते कि ना सही 1 तले हम केते हो देखु त ना हे जो हमर केते 2 रो स्क्वायर हो 4 माइनस 2 के 2 डिवाइडेड बाय 1 प्लस 4 इनटू 2 डिवाइडेड बाय 1 कले केते ना 2 प्लस 2 इनटू 1 कले केते ना 2 तले केते हला देखु त 4 माइनस 2 माने केते 2 2 डिवाइडेड बाय 1 माने केते सही 2 ही रहबो 4 2 गुणे 8 प्लस 2 इजिक्वल केते हिजो देखले ना हमर हिजो 12 तले हम कोन लिखे ना इक्वल टू RHS बोल कहि परे तले हमर कोन ना अते LHS इजिक्वल टू RHS प्रूव हे गला तले हम कहि दिला कोन की ना ई समीकरण मान केते आसे त करना 12 आसे त कत हमर 12 आसी गला तले हमर कोन ला ना हमें प्रूव कर सले। ठीक है सपोज बहुत इजी थला आपण माने आ गोटे प्रैक्टिस करले आउ इजी हो जीव। ठीक अछि त चलम छले 18 नंबर क्वेश्चन कोन कहि दिबे तार भी सॉल्यूशन बाहर करबा तो चैलेंज प्लान एमसी ने अपन 18 नंबर क्वेश्चन दीटा बिट क्वेश्चन दे हम प्रथम बिट क्वेश्चन कौन कही देखा तार सॉल्यूशन बाहर कर सला पर सेकंड बिट को जीवा। ठीक है तो प्रथम बिट रे हम क्वेश्चन कहला कौन ना जदी ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू 0 समीकरण गोटे मूल जो अपरेटर चार गुण है मैंने कौन ना जब गोटे मूल को आल्फा कहे तो आउ गोटे मूल हो कौन ना तार चार गुण मैंने 4 आल्फा हो। ठीक अच्छे जी है प्रमाण कर कौन ना 4 बी स्क्वायर इक्वल 25 एसी तो आम प्रूव कराया पड़ो LHS इक्वल आम RHS आसू कि नहीं। ठीक अच्छे तो देखो मोर सॉल्यूशन कौन लिखुची मन कर ए एक्स स्क्वायर प्लस
बीएक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो समीकरण मूल देय यथाक्रमे कौन करवा ना यदि गोटे आलफा है तार आउ गए चार गुण हम तो आलफा ओ फोर आलफा लिख दे ठीक अच्छे तो यदि गोटे आलफा है तार चार गुण हम फोर आलफा ठीक अच्छे ये आम कौन बाहर कर देखो कौन कर मूल द्वयर प्रथम समष्टि काटदे ठीक अच्छे तो मूल द्वयर समष्टि आम कमी काढ़ इज इक्वल टू कौन लिखा ना आलफा प्लस फोर आलफा लिखा कहीं कही गोटे मूल आलफा है आउ गए मूल हूँ ना फोर आलफा तेनाली आलफा प्लस फोर आलफा इज इक्वल टू आम कौन कर माइनस बी बै ए कौन हम देखो ना आलफा प्लस फोर आलफा के फाइव आलफा इज इक्वल टू माइनस बी डिवाइडेड बै ए कौन हम देखो ना आलफा इज इक्वल टू फाइव टा मल्टीप्लाई से डिवाइड के माइनस बी डिवाइडेड बै फाइव ठीक अच्छे तो आलफार वैल्यू पाइले कौन कर देखो प्रथम बाहर करें मूल द्वयर गुणफल तो ये आम प्रूव हो तो मूल द्वयर गुणफल मैंने कौन करवा आलफा आउ गए हूँ फोर आलफा तेन लिखा आलफा इंटु फोर आलफा इज इक्वल टू कौन ना सी बै एम कम देखो ना आलफा इंटु फोर आलफा के फोर आलफा स्क्वायर इज इक्वल टू सी बै एम कौन जानचे ना आलफार वैल्यू जानचे माइनस बी डिवाइडेड फाइव ए तेणुक फोर इंटु माइनस बी डिवाइडेड बै फाइव ए रोल स्क्वायर इज इक्वल टू सी डिवाइडेड बै ए देखते कौन होमर ना फोर को फोर रखुच्छे माइनस बी होल स्क्वायर आस तो माइनस बी स्क्वायर कहे आम कौन हो ना बी स्क्वायर डिवाइडेड बै फाइव ए स्क्वायर कहे कौन ना पांच स्क्वायर पचीस ए स्क्वायर हो स्क्वायर इज इक्वल टू के सी डिवाइडेड बै एम कौन है देखो ना फोर बी स्क्वायर डिवाइडेड बै ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर इज इक्वल टू सी डिवाइडेड बै ए देखा केमी प्रमाण करा देखो ना आम लिखा फोर बी स्क्वायर को रखुच्छे आ ट्वेंटी फाइव ए स्क्वायर जो कही डिवाइड होपटे मल्टीप्लाई कर देवी तेनालीरु सी डिवाइडेड बै ए इंटू 25 a स्क्वायर ठीक अच्छे तो देखिले इधर हम कौन ना ये गोटे अच्छे ए दुटा अच्छे तो गोटे कटला पर आज गोटे ए रही के देखो ना फोर बी स्क्वायर इज इक्वल टू 25 गोटे ए आ गोटे सी मैंने के 25 ए सी ठीक अच्छे देख ला प्रमाण कर फोर बी स्क्वायर इक्वल टू 25 ए सी तर कौन ना फोर बी स्क्वायर इक्वल टू 25 ए सी तर कौन हो ना रूट होगा ठीक अच्छे ठीक अच्छे तो पहले आप बहुत इजिली बुझीदे आप कौन करेंगे ठीक अच्छे तो मैंने आपको आउ थे देखिए आप प्राक्ट करेंगे तो प्राक्ट कले आप बहुत इजिली भी हो ठीक अच्छे तेज चलते आप अठ नंबर सेकेंड भी क्वेश्चन कौन कहला देखा तार भी सल्यूसन बाहर करवा चलन पे एवं आप अठ नंबर सेकेंड भी क्वेश्चन कौन कर देखिए तार भी सल्यूसन बाहर करेंगे ठीक अच्छे तो देखते आप कौन कह क्वेश्चन ना जब एक्स स्क्वायर माइनस पी एक्स प्लस क्यू इक्वल टू जीरो समीकरण में गोटे मूल अपरेटर यदि दुई गुण हुए तेज प्रमाण कर कौन ना टू पी स्क्वायर इज इक्वल टू 9 क्यू तो ये आम कौन कही ना गोटे मूल ऑपरेटर दुई गुण मैंने कौन जब गोटे मूल अल्फा कह आउ गए मूल हो तार दुई गुण मैंने के टू अल्फा हो ठीक अच्छे देखो यार सल्यूसन आम केमी करवा मन कर इक्वेशन टा के एक्स स्क्वायर माइनस पी एक्स प्लस क्यू इज इक्वल टू जीरो समीकरण मूल द्वय अल्फा ओ टू अल्फा ठीक अच्छे कहीं ना जेहतु कहला गोटे मूल अपरेटर दुई गुण तेणुक जब गोटे अल्फा आउट हम कहते टू अल्फा हो कौन बाहर कर मूल द्वयर समष्टि के मूल द्वयर समष्टि मैंने गोटे मूल हूँ अल्फा आउट हूँ के टू अल्फा ठीक अच्छे तो अल्फा प्लस टू अल्फा कले आम के हम ना आम जानते माइनस बी बाई ए तो माइनस बी बाई ए मैंने के माइनस तेणुक माइनस अफ पी डिवाइडेड बाई ए मैंने के ना वन ये देखो ना अल्फा प्लस टू अल्फा हूँ थ्री अल्फा इज इक्वल टू यहाँ आम के ना पी तो ये अल्फा इज इक्वल टू के ना पी डिवाइडेड बाई थ्री ठीक अच्छे तापर आम कौन करवा देखो ना मूल द्वयर गुणफल काढ़ मूल द्वयर गुणफल तो मैम आम एगुड़ा कहीं काढ़ुचे ना आम ये हम प्रूव हो तेनालीरु मूल द्वारा गुणफल मैंने कौन कर अल्फा इंटु टू अल्फा इज इक्वल टू के कहे ना अल्फा इंटु टू अल्फा कले आम हो सी बै ए तेणुकर क्यू डिवाइडेड बै वन हो सी मैंने क्यू ए मैंने वन तो देखो ना टू अल्फा स्क्वायर इज इक्वल टू क्यू तो कौन कर देखो ना टू इंटु अल्फा मैंने के पी बै थ्री तेणुकर अल्फा जगह पकड़ा पी डिवाइडेड बै थ्री रोल स्क्वायर इज इक्वल टू क्यू तो कौन कर देखो ना टू इंटु पी रो स्क्वायर कले पी स्क्वायर थ्री रो स्क्वायर कले ना नाइन इज इक्वल टू के ना क्यू तेल देखते आम कौन करवा टू इंटु पी स्क्वायर टू पी स्क्वायर
इज इक्वल टू नाइन जो डिवाइड है तो अपने सबने मल्टीप्लाई कर लिया, कितना इज इक्वल टू नाइन क्यू। तो देख ला प्रूफ कर कौन कहते ना टू पी स्क्वायर इज इक्वल टू नाइन क्यू। तो फ्रेंड बहुत इजी थी ना, केवल अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इन टू बाहर करके प्रूफ कर देते हैं, आम लिखा कौन ना प्रूफ। ठीक अच्छे ठीक अच्छे। तो पे ये कौन कही ना अठर नंबर क्वेश्चन भी कही गोटे जिस प्रूफ करेंगे कौन ना टू पी स्क्वायर इक्वल टू नाइन क्यू, तो आम प्रूफ होगा। तो पे आज आप कौन थी षोह नंबर सत नंबर अठर नंबर तीन टाइप आपको बहुत भलसे बुझे दीजिए, आप निश्चित रूप बुझी भी सारी जब आप बुझे तो प्राक्ट करेंगे कहीं आप क्वेश्चन यहाँ एक्जाम आसवर भी चान्स अच्छे तेनालीराम भलसे प्राक्ट करेंगे। ठीक अच्छे। तो पे जब आप भिडियो भल लगे तो भिडियो लाइक कर दूँ, आप भिडियो सेयार निश्चित रूप करेंगे कहीं आप सांग भी हेल्प दरकार, तो किए हेल्प करेंगे ना आपने आप सांग को हेल्प करेंगे। ठीक अच्छे। तो पे जब आप चैनल को प्रथम थर पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, तो बेल आइकन क्लिक करी अनुशन को अन कर जहाद्वारा आपको आम एग्जाम भिडियो हो कि आप अनुशन जोसी भिडियो सब नोटिकेसन आपको फोन में जमी मिल पार। ठीक अच्छे। तो पे चलो देखा आप आगामी भिडियो से जत्न नि धन्यवाद।